नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल। आज आप लोगों के लिए मदरसन सुमी वायरिंग इंडिया लिमिटेड शेयर के बारे में जानकारी लेकर आया हूँ। दोस्तों इस शेयर फिलहाल 71.20 में ट्रेड करे। दोस्तों इस कंपनी लास्ट ट्रेडिंग में 1.79% का प्रॉफिट तेज़ी यहाँ पर देखने के लिए मिला। तो दोस्तों लास्ट 5 डेज़ में 0.49% का प्रॉफिट था। दोस्तों लास्ट 1 मंथ में 15.87% का रिटर्न, लास्ट 6 मंथ में 19% का रिटर्न, लास्ट 1 ईयर में 42% का रिटर्न, लास्ट 5 ईयर्स में 53% रिटर्न। दोस्तों इस कंपनी 2022 अप्रैल मंथ में लिस्टेड हुआ था। सिर्फ 2 ईयर्स में दोस्तों 53% का रिटर्न बना के दे चुका है इस कंपनी की मार्केट कैप दोस्तों 31,415 करोड़ है। इस कंपनी की स्टॉक भी 53.7, बुक वैल्यू 2.98, डिविडेंड यील्ड 0.91%, फेस वैल्यू ₹1 ROE 39.8%। इस कंपनी में इन्वेस्टर लोग promoters 61%, FIS 11%, DAS 17%, गवर्नमेंट लोग 0.21%, पब्लिक लोग 9.93%, नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग 7,75,566 नंबर ऑफ शेयर होल्डर लोग इस कंपनी पर इन्वेस्ट कर चुके हैं। दोस्तों इस कंपनी एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। दोस्तों इस कंपनी के प्रॉफिट के बारे में बात किया तो इस कंपनी का प्रॉफिट भी अच्छे खास इंक्रीज़ हो चुके हैं। मार्च 2023 में 652 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पर देखने के लिए मिला है। दोस्तों आने वाले टाइम में और भी तेज़ी और भी प्रॉफिट इस कंपनी पर देखने मिल सकते हैं। अच्छे खासा प्रॉफिट में जा रहा है। दोस्तों इस कंपनी एक वायरिंग सेक्टर में आता है। दोस्तों ठीक है, आप लोग सोच के इन्वेस्ट करो। दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद।